नमस्कार जय जगन्नाथ मो वीडियो को आपण मानक स्वागत। आज मुझे आसी चाउल बिरीर बरा जोटा कि बहुत टेस्टी और मुसमुसिया बहुत सहजरे हो आपण मैंने घरे एमती करना खातु बहुत बढ़िया लगे। समस्ते तो बिरी और सुजी मिसेकिना करती कि चाउल टी मिसेले बहुत मुसमुसिया हम बरार टेस्ट बहुत बढ़िया आसो। आपड़ से प्रथम आम चाउल बिरी बतुरेबा आपण जी चाउल बिरीर क्वांटिटी अनुसार आप बासन ने बतुराई मो चाउल बिरी मिसेकिना बतुरे जेहेतु यहाँ चोपा छड़ा बिरीटा यहाँ मुझे राति बतुरे देती सका देखा बिरीटा पूरा फुलकिना चाउलटा पूरा भल से बतुरी जाइए। देखु एवं तक मुझे भल से धोईदेवी गोड़ेकिना धोईदेवी भल से बाटिबा मिक्स जार रे बाटिबा। ଏବେ ଆମର ବିରି ବଟା ହେଇଗଲା। ଦେଖନ୍ତୁ ଏତିକି ଖଦଡ଼ରେ ଆପଣ ବାଟିଲେ ବିରିଟା ବରାଟା ଟେଷ୍ଟ ଆସିବ। ତାପରେ ତାକୁ ଆମେ ଭଲସେ ମିକ୍ସ କରିବା। ଭଲସେ ମିକ୍ସ କଲେ ବରାଟା ଭଲ ଫୁଲକା ଫୁଲକା ହେବ ମୁସମୁସିଆ ହେବ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିବ। ବିରିଟା ଫେଣେଇ ଦେଲା ପରେ ତାର ରଙ୍ଗ ବହୁତ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯାଏ ପୁରା ଧଳା ହେଇଗଲାଣି। ଏବେ ସବୁ ପକେଇବା ସେଥିରେ ଆମର मसला जिनस जमीक कटा पियाज धनिया पत्र कंचा लंका अदा छेचा और टिके जीरा पकई सोडा कि किसी पका होनी से जेहेतुटा भल से फेणई देले से सब किसी दरकार हेनी और स्वाद अनुसार लुण सब पकईकिना रखीद 5 मिनट रेस्ट। तापर कड़े तेल गरम करेंगे तेल भल से गरम है आपड़ बरा नहीं छाणे गोटे गोटे करके मुझे सब गोटे गोटे छाणीदेवी 3-4टा पकईबी लगी लगी जीव सेठू पकईकिना आम ओल्टेदेवा गोल्डन ब्राउन है पर्यंत बराटा को छाणीबे। बराटा बाहर भल मुसमुसिया और भीतर बहुत सॉफ्ट थी तुला परी नरम बहुत बढ़िया लगे टेस्ट लगे खायापी। आपण मैंने एमती घरे करंतु आपण मनपसंद चटनी कि घुगुनी सह खातु बहुत बढ़िया लगे। एवं आम बरा संपूर्ण भाव में रेडी खायापी। आपण मैंने एमती बरा करी घरे खातु। वीडियो भल लगे लाइक करंतु।